हेलो दोस्तों, द डिस्ट्रॉय ACTC चैनल में आप लोगों का स्वागत करता हूं। मेरे पास एसी का सिंगल पोल का कॉन्टैक्टर है। ये देखिए, सिंगल फेस का कॉन्टैक्टर है ये। और ये जो है हमारे पास एसी का टर्मिनल है। एसी का टर्मिनल है ये। और ये जो है हमारे पास फ्रिज की 4x4 की फ़ैन मोटर है, हिल्स, ये वाली हाई क्वालिटी प्रोडक्ट है ये। और ये दो क्वालिटी है इसमें, JKE और ये हिल्स। और ये जो है हमारी 6x6 की फ़ैन मोटर है दोस्तों, फ्रिज की। एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन स्पेयर पार्ट्स की जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें।